घर पर ही रहना, इधर उधर मत भटकते फिरना। ठीक है माँ, लेकिन मुझे अकेले बैठना अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना आज अपने हाथों से माँ के लिए खाना बनाऊं। खाना बनाकर मैं मम्मी का इंतजार करने लगा, लेकिन वो लौटी नहीं। जब बहुत देर हो गई तो मैंने खाना टिफिन में पैक किया, अपनी प्यारी साइकिल उठाई और खेत की ओर निकल पड़ी। खेत पर पहुँचते ही मैंने देखा माँ और चाचा काम में लगे हुए थे। मैं मुस्कुराया और पास जाकर कहा, माँ देखो मैं आपके लिए खाना बना कर लाई हूँ। माँ ने मुझे देखा, उनकी आंखों में प्यार उमड़ आया। बिना कुछ कहे उन्होंने टिफिन खोला और पहला निवाला खाया। उस पर उनकी मुस्कान ने मेरे दिल को सुकून से भर दिया। दोस्तों, आपकी मम्मी की कसम है, चैनल को सब्सक्राइब करके लाल दिल कमेंट करो।